स्टार्ट ਕੀਤੇ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਿਲਿਕ ਸਬਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਸ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਹੈਲੋਜੀਨੇਸ਼ਨ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲਈ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਿਲਿਕ ਸਬਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਸ ਆਫ ਬੈਂਜ਼ੀਨ ਟੇਕ ਪਲੇਸ ਇਨ 3 ਸਟੈਪਸ ਨੰਬਰ 1 ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਿਲਿਕ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੰਬਰ 2 ਅਟੈਕ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਾਈਲ ਔਨ ਬੈਂਜ਼ੀਨ ਰਿੰਗ ਟੂ ਯੀਲਡ ਅ ਕਾਰਬੋਕੈਟਾਇਨ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰੈਜ਼ੋਨੈਂਸ ਸਟੇਬਲਾਈਜ਼ਡ 3rd ਲਾਸ ਆਫ ਪ੍ਰੋਟੋਨ ਬਾਈ ਦ ਕਾਰਬੋਕੈਟਾਇਨ ਟੂ ਯੀਲਡ ਦ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਨੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਨੇ ਨਾਈਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾਈਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਦ ਰਿਪਲੇਸਮੈਂਟ ਆਫ ਐਚ ਬਾਈ NO2 ਗਰੁੱਪ ਇਜ਼ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਨਾਈਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਪਾਊਂਡ ਦਾ ਐਚ ਜਾਊਗਾ NO2 ਆਊਗਾ ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨਾਈਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾਈਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਡਨ ਇਨ ਕੇਸ ਆਫ ਬੈਂਜ਼ੀਨ ਬਾਈ ਕਨਸੈਂਟ੍ਰੇਟਿਡ HNO3 ਪਲੱਸ ਕਨਸੈਂਟ ਦੇਖੋ ਜੇ ਰੀਏਜੈਂਟਸ ਲਰਨ ਕਰਨੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਨੇ ਹੈਲੋਜੀਨੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਨੇ ਹੈਲੋਜੀਨੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹੈਲੋਜੀਨੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਐਲਕੇਨਸ ਦੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਨ ਦ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਸ ਆਫ ਸਨਲਾਈਟ ਕੱਲ ਬੈਂਜ਼ੀਨ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਨ ਦ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਸ ਆਫ FeCl3 ਜਾਂ AlCl3 ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੰਮ ਆਉਣਗੀਆਂ ਕਦੋਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪਲੱਸ 2 ਚ ਹੈ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਟੋਲੂਇਨ ਦੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਹੁਣ ਐਰੋ ਦੇ ਉੱਪਰ ਟੋਲੂਇਨ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਦੇਖੋ ਇੰਨਾ ਵੀ ਈਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਆਪਾਂ ਸਮਝ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਅਗਰ ਸਨਲਾਈਟ ਲਿਖੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹਦਾ ਅਟੈਕ ਇਸ ਤੇ ਹੋਊਗਾ ਅਗਰ AlCl3 ਲਿਖਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਅਟੈਕ ਬੈਂਜ਼ੀਨ ਰਿੰਗ ਤੇ ਹੋਊਗਾ ਪਰ ਹੁਣ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੈਂਜ਼ੀਨ ਰਿੰਗ ਤੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਅਟੈਕ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 5 ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਹੈ 1 2 3 4 5 ਪੰਜੋ ਇਕੁਇਲੇਟਰੀ ਨਾ ਹੈਗੀਆਂ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਕੱਲੀ ਬੈਂਜ਼ੀਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਅਟੈਕ ਕਰ ਲਓ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬੇਸਿਕਸ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਨਲਾਈਟ ਇੱਥੇ ਅਟੈਕ ਕਰ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਅਟੈਕ ਤਾਂ ਸਨਲਾਈਟ ਕਰੂਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਏਬਲੇ ਕਾਰਬਨ ਤੇ ਅਟੈਕ ਕਰੂਗੀ ਜਾਂ ਏਬਲੇ ਕਾਰਬਨ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਲਖਵੀ ਕਿਹੜੇ ਕਾਰਬਨ ਤੇ ਅਟੈਕ ਕਰੂਗੀ ਸੈਕੰਡ ਵਾਲਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸੈਕੰਡਰੀ ਕਾਰਬਨ ਹੈ ਇਹ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਕਾਰਬਨ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 2 ਸੈਕੰਡਰੀ ਕਾਰਬਨ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਸਮਝ ਗਏ ਨਾ ਸੋ ਕੁਐਸਚਨਸ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਕਰਨੇ ਆ ਬਾਅਦ ਪਲੱਸ 2 ਚ ਕਿ ਜਦੋਂ 2 ਸੈਕੰਡਰੀ ਕਾਰਬਨਸ ਨੇ ਉਦੋਂ ਕਿਸ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਊਗਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹੀ ਅਗਰ ਮੈਂ ਸਨਲਾਈਟ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇੱਥੇ ਐਲੂਮੀਨੀਅਮ ਕਲੋਰਾਈਡ ਜਾਂ FeCl3 ਲਿਖ ਦਵਾਂ ਹੁਣ ਅਟੈਕ ਹੋਣਾ ਰਿੰਗ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰਿੰਗ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਅੱਗੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 5 ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਊਗਾ ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਲੱਸ 2 ਚ ਆਊਗਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪੁਆਇੰਟ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਆਪਾਂ ਨਾਈਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਬੈਂਜ਼ੀਨ ਰਿੰਗ ਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਾਂਗੇ ਵਿਦ ਕਨਸੈਂਟ੍ਰੇਟਿਡ HNO3 ਇਨ ਦ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਸ ਆਫ ਕਨਸੈਂਟ੍ਰੇਟਿਡ H2SO4 ਇੱਕ ਐਚ ਰਿਪਲੇਸ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਬਾਈ NO2 ਗਰੁੱਪ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਨਾਈਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਸ ਦਾ ਮੈਕੈਨਿਜ਼ਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਲਿਖੋ ਮੈਕੈਨਿਜ਼ਮ ਨਾਲ ਹਾਈਫਨ ਪਾ ਕੇ ਆਫ ਕੋਰਸ ਕੀ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਿਲਿਕ ਸਬਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਿਲਿਕ ਸਬਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਿਲਿਕ ਸਬਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ ਡਨ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਿਲਿਕ ਸਬਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਹਾਂਜੀ ਵੀਰੇ ਸੇਮ ਕੱਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਟੈਪ 1 ਅੱਜ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਥਿਊਰੀ ਲਿਖਾ ਰਿਹਾ ਅਗਲੀਆਂ 4 ਚ ਨਹੀਂ ਅਗਲੀਆਂ 3 ਚ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਥਿਊਰੀ ਲੈਣੀ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਸਿੱਧਾ ਮੈਕੈਨਿਜ਼ਮ ਦਿਖਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਲਿਖੋ ਸਟੈਪ 1 ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਾਈਲ ਸੇਮ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹਾਂਜੀ ਰਵੀ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਫਾਈਲ ਜਨਰੇਟ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ ਆਜੋ ਸੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਨਸੈਂਟ੍ਰੇਟਿਡ H2SO4 ਆਪਾਂ ਨੇ ਐਜ਼ ਅ ਕੈਟਲਿਸਟ ਪਾਇਆ ਹੈ ਉਹ ਟੁੱਟ ਕੇ ਦੇਊਗਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ H ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਪਲੱਸ HSO4 ਮਾਈਨਸ ਡਨ ਕੈਟਲਿਸਟ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ HNO3 ਹੈ ਦੇਖੋ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ ਨਾਈਟ੍ਰਿਕ ਐਸਿਡ ਦਾ ਸਟਰਕਚਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਪਾਂ ਕੈਮੀਕਲ ਬੌਂਡਿੰਗ ਕੀਤਾ ਹੈ N ਡਬਲ ਬੌਂਡ O ਕੋਆਰਡੀਨੇਟ ਬੌਂਡ O ਐਂਡ OH ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਲਿਖ ਲਿਆ ਦੇਖੋ NO2 O and H clear same hai NO2OH ठीक है so this is your nitric acid जिधर हाँ H positive है ये आ lone pairs दे उते attack करूँगा
सो मेरे को बन गया एनओ टू ओ एच एच एंड ऑफकोर्स पॉजिटिव आ गया और डन न्यूट्रल प्लस पॉजिटिव इज इक्वल टू पॉजिटिव। यह जरा कंपाउंड बन गया यह आपके एक न्यूट्रल वाटर मॉलिक्यूल रिलीज कर दूंगा। सो वाटर हो गया रिलीज तो मेरे को रह गया पीछे NO2 पॉजिटिव विच इज माई इलेक्ट्रोफाइल लिखो हो गया डन। लिखो स्टेप टू। स्टेप टू सेम डिटो इलेक्ट्रोफिलिक अटैक ऑन बेंजीन रिंग। इलेक्ट्रोफिलिक अटैक ऑन बेंजीन रिंग। इलेक्ट्रोफिलिक अटैक ऑन बेंजीन रिंग टू यील्ड अ कार्बो कैटायन। To yield a carbocation, which is to yield a carbocation, which is resonance stabilized. To yield a carbocation, which is resonance stabilized. ठीक है बच्चे, same step आगे. So this is our benzene ring. So कल इसके ऊपर attack किया सी कि नहीं? Cl plus ने कौन इसके ऊपर अटैक कर रहे हैं कौन NO2 plus। सो देखो सेम डिटो कर रहे हैं कोई फर्क नहीं NO2 plus आया इधर पाई बॉन्ड इधर शिफ्ट हो गया। सो अपने कोल आ सीन बन गया एथे एच ते एथे NO2 डन ते रेजोनेंस स्टार्ट होगी इधर आ गया ठीक है। चलो हो गया दे डन लिख रहे स्टेप थ्री। बस वही सेम अपन ने एच पॉजिटिव नु हुन बाहर करना है स्टेप थ्री। चल चलो कर लो फटाफट। लिखो स्टेप थ्री लॉस ऑफ प्रोटॉन बाय द कार्बोकेटायन।
लॉस ऑफ प्रोटॉन बाय द कार्बोकैटायन, लॉस ऑफ प्रोटॉन बाय द कार्बोकैटायन टू यील्ड द प्रोडक्ट, टू यील्ड द प्रोडक्ट. देखो आ चीज है अपने को डन, इसके ऊपर हम कौन अटैक करूंगा, जेड़ा फर्स्ट HSO4 नेगेटिव बने हैं वो इसको न्यूट्रल H पॉजिटिव सॉरी पॉजिटिवली चार्ज H ले जाऊंगा, खुद बन गया है दोबारा H2SO4, आवले इलेक्ट्रॉन्स इथे आ गए ते अपने को रिंग होगी कंप्लीट एंड दिस इज योर प्रोडक्ट जिन्हों आप बोलते हैं नाइट्रो बेंजीन. लिखो nitration of benzene from MCQ's point of view ede vich sirf ek important question hai ya do keh lo, nitration of benzene is done in the presence of the ek option ho gayi concentrated HNO3 plus concentrated H2SO4 theek hai, dusra the electrophile ya attacking reagent in case of nitration of benzene is ek option ho gayi NO2 plus electrophile theek hai. likho de next heading सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन, सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन फर्स्ट एरो रिप्लेसमेंट ऑफ डैश एच बाय डैश SO3H ठीक है. सो ए होंगी रजे सल्फोनेशन केमिस्ट्री दे विच कि एच जाके या कुछ भी जाके उन जगह पे अगर SO3H आ गया तो दिस इज कॉल्ड सल्फोनेशन. कौन करता है लिखो, डन बाय कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4. कौन करूंगा H2SO4 ठीक है. रिएक्शन लिखो, so this is your benzene आपा इस पर concentrated H2SO4 जिसको मैं पहले ही यहाँ लिख लिया. देखो reaction लिखन दे ठीक है, OH दे नाल H out water, so benzene दे ऊपर लग गया SO3H which is called benzene सल्फोनिक एसिड, बेंजीन सल्फोनिक एसिड बेंजीन सल्फोनिक एसिड हो गया डन. यस सर. आदर आदर भी. यस सर. सो वन अगेन मैकेनिज्म इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पता ही है अपन ठीक है. सो लिखो रे स्टेप 1, बहुत आप थ्योरी नहीं लिखते और तुसी अपने आप एग्जाम च लिख लोगे. स्टेप 1 की है जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, वो सब तुम पता है.
मैं सिर्फ उसको रिएक्शन लिखवाऊंगा कि इलेक्ट्रोफाइल जनरेट किवें होगा, ठीक है। सो देखो रे, दो मोल्स लो कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 दे, अपने को बन जाएगा HSO4 नेगेटिव प्लस H3O पॉजिटिव प्लस SO3, इथे SO3 कम करूंगा रजे इलेक्ट्रोफाइल का। सल्फर ट्राइऑक्साइड एक्ट्स एज एन इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है डन। हो गया रजे, हाँ जी। स्टेप टू, स्टेप टू की सीधा इलेक्ट्रोफिलिक अटैक ऑन बेंजीन टू यील्ड अ कार्बोकैटायन व्हिच इज रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड, आदर दे। सो दिस इज योर बेंजीन, इधर ऊपर सल्फर ट्राइऑक्साइड अटैक करूंगी, ठीक है। आहा वाला पाई बॉन्ड इथे शिफ्ट हो जाऊंगा, ठीक है। हाँ जी, अगर देखो जी कॉमन प्रॉब्लम होती है बच्चों में, ए भी न्यूट्रल है एसओ थ्री भी न्यूट्रल है, न्यूट्रल पे न्यूट्रल मिलके कार्बोकैटायन किवें बनूंगा, मतलब पॉजिटिव तो बन नहीं सकना बट बनूंगा, क्यों? देखो पहला उन्होंने केस च कीने अटैक किया सी, सीएल प्लस या एनओ टू ने, अटैक करने तो बाद इलेक्ट्रॉन लेके वो की हो गए सी न्यूट्रल, ए ऑलरेडी न्यूट्रल है तो न्यूट्रल की हो जाएगा नेगेटिव। सो देखो SO3 ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਹੋ ਕੇ ਹੋ ਗਿਆ ਨੈਗੇਟਿਵ, ਤੇ ਇੱਥੇ H ਹੈ ਗਈ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਚਾਰਜ, ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਤੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਿਊਟਰਲ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਜੇ ਇੱਥੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਆਊਗਾ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਊਗਾ, ਲਿਖੋ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਉਹ ਸਟੈਪਸ ਮਿਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਰ ਲਓਗੇ। ਸੋ ਰੈਜ਼ੋਨੈਂਸ ਨਾਲ ਇਹ ਇੰਨਾ ਘੁੰਮ ਜਾਊਗਾ, ठीक है ना। मुझे आगे स्टेप्स कर सकते हो ना? यस सर। हो गया। स्टेप थ्री, लॉस ऑफ प्रोटॉन, ठीक है, बाय द कार्बोकैटायन टू यील्ड द प्रोडक्ट। हूं ये थोड़ा जहा फर्क है बाकी ना, देखो इधर आ जाओ बंदे। सो एथे SO3 माइनस ते एथे H एंड पॉजिटिव चार्ज, क्यों थोड़ा इधर हो गया ना, बेंच तो है गया, ठीक है डन। हूं तो तुझे इतने बैठा होना, ओले बेंच बैठा होना, मतलब कि आप फालतू में बैठना है, जो लोड आओगे नहीं पकड़ लेना। आ जाओ इधर, इधर आ जाओ बस, ठीक है। सो देखो रे, दे पहला इधर ऊपर अटैक करूंगा HSO4 नेगेटिव, सो HSO4 नेगेटिव ने अटैक किया, इस तो H पॉजिटिव लेके खुद बन गया H2SO4, ठीक है। H2SO4 बन गया, फिर अपने को बेंजीन रिंग के ऊपर बॉन्ड पूरे होके रह गया SO3 माइनस। हूं देखो इस SO3 माइनस के ऊपर अटैक करूंगा दूसरा कंपाउंड H3O प्लस, ए H पॉजिटिव इनू दे दूंगा। सो देखो रे, ये अपना H पॉजिटिव इसको दे दू, H पॉजिटिव लेके एक कंप्लीट प्रोडक्ट बन गया, तो वाटर हो गया रिलीज, डन। लिखो
नेक्स्ट स्टडी लियो फ्रीडलक्राफ्ट्स एल्काइलेशन ऑफ बेंजीन. फ्रीडलक्राफ्ट्स एल्काइलेशन ऑफ बेंजीन. हाँ जी लगे फर्स्ट हम लिखो रिप्लेसमेंट ऑफ. सो नेम खुद ही बोल रहे हैं कि एल्काइल ग्रुप आऊंगा कोई भी है ना. सो रिप्लेसमेंट ऑफ डैश एच बाय डैश आर. आर की हो सकते थे आर कैन बी मिथाइल इथाइल एंड सो ऑन. ठीक है ना मिथाइल इथाइल एक्सेट्रा लिख लो. ठीक है ना कोई भी एल्काइल ग्रुप. डन बजे कौन करूंगा लिखो. डन बाय नेक्स्ट एरो डन बाय हां जी आरसीएल इन द प्रेजेंस ऑफ एएलसीएल. कोई भी एल्काइल क्लोराइड इन द प्रेजेंस ऑफ एएलसीएल. ठीक है डन अगले सुपर एक्शन लिख दें. सो लेट इट बी कि अपने पास बेंजीन है उसके विच अगर तुसी पाओगे CH3Cl. ठीक है द Cl इज नेगेटिव CH3 इज पॉजिटिव. Cl दे नाल कोई भी H निकल गया आउट ते उस H दी जगह पे आ गया CH3 की बन गई अपने को मिथाइल बेंजीन यानी कि टोलुइन. ठीक है हाँ जी अगर मिथाइल की जगह पे मैं पाया हूं इथाइल क्लोराइड तो फिर मेरे को बन जाती इथाइल बेंजीन. सो इजी है ना. ठीक है अगर मैं पाया हूं आइसोप्रोपाइल क्लोराइड इन द प्रेजेंस ऑफ AlCl3. सो अगर बॉन्ड इथे है तो इथे जुड़ूगा. सो बेंजीन के ऊपर की अटैच हो जो देखो CH CH3 CH3 इसे कार्बन तो अटैचमेंट होगी. ठीक है ना तो एक ही बन गई अपने को आइसोप्रोपाइल बेंजीन. ठीक है लिखो देखो. डन बजे हो गया? Yes sir. लिखो रे मैकेनिज्म. स्टेप वन सो अपन मिथाइल की एग्जांपल लेके एक्सप्लेन करा के दे. ठीक है ना जेड़ा मोस्ट कॉमन है. सो स्टेप वन की है अपना जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल. सो बिल्कुल डिटो बैठा. सो लिखो CH3Cl ए नेगेटिव है ए पॉजिटिव. इधर उधर अटैक किया
एल्यूमिनियम क्लोराइड जेड़ा अपन ने गल कीता की है एक ल्यूइस एसिड वो इस तो Cl नेगेटिव लगेगा सो खुदता बन गया AlCl4 माइनस इन द प्रोसेस उसने जनरेट करता अपना इलेक्ट्रोफाइल ठीक है ना देखो क्या यस बेसिकली जब आप जनरल लिखांगे तो पाएं लिख देंगे देखो RCl देखते बन जाएगा R पॉजिटिव ठीक है लिखो बोले स्टेप टू की है जनरेशन ऑफ सॉरी इलेक्ट्रोफिलिक अटैक ऑन बेंजीन रिंग टू यील्ड द कार्बोकैटायन व्हिच इज रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड सो सेम लिखो सो दिस इज योर बेंजीन इधर ऊपर CH3 प्लस ने अटैक किया पाई बॉन्ड शिफ्ट हो गया ठीक है सो उसके बाद अपन ठीक है मोल बोले रह गए एक और चीज तुसी बार बार लिख रहे हो सो गलती ना करियो बाद च ठीक है ना लिखो रे स्टेप थ्री लॉस ऑफ प्रोटॉन टू यील्ड द प्रोडक्ट सो देखो अगेन AlCl4 माइनस अटैक करूंगा इस तो H पॉजिटिव ले जूगा सो अपने को टॉलरिन फॉर्म होगी प्लस HCl प्लस AlCl एंड डन सो क्या सो नेक्स्ट हेडिंग जो फ्रीडलक्राफ्ट्स एसाइलेशन ठीक है सो लिखो रे रिप्लेसमेंट ऑफ डैश एच बाय डैश सी डबल बॉन्ड ओ ऊपर C डबल बॉन्ड O R लग जुगा बेंजीन के ऊपर यानी कि अपने को की बन जुगा एक कीटोन ठीक है कौन करता है लिखो डन बाय R COCl इन द प्रेजेंस ऑफ अगेन AlCl हो गया रिएक्शन लिखो सो दिस इज योर बेंजीन रिंग तुसी इहदे विच पाया कोई भी एसिड क्लोराइड इन द प्रेजेंस ऑफ AlCl3 सो बॉन्ड कटा गया ठीक है सो बेंजीन दे ऊपर अटैच हो गया C डबल बॉन्ड O CH3 हां जी किसी भी बच्चे का नाम याद होवे
एसिटोफिनोन, एसिटोफिनोन ठीक है, डन विद इट। कम ऑन टू द मैकेनिज्म, स्टेप वन, ठीक है भाई, स्टेप वन सेम देखो, सी एच थ्री सीओ सी एल माइनस ए एल सी एल थ्री ल्यूइस एसिड, चलो करो करो जी करो सारे। Come on, this step two. नहीं सर, ठीक नहीं है ना। जे एस कार्बन तो बॉन्ड टूटे इतनी जुड़ूगा ना, आगले कार्बन पे कितने बॉन्ड बनाते करते हो? तीन हाइड्रोजन नाल एक इधर पांच। ते आगला कार्बन है जेड़ा, इन्हें कितने रह गए? एक दो ते तीन। कार्बन दे बॉन्ड चार ही होते हैं, ठीक है? सो जित्थों बॉन्ड टूटूगा उत्थों ही बॉन्ड जुड़ूगा, ठीक है? सो ये अपना रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड कार्बोकेटायन बन चुका, हो गया? Yes, sir. हाँ जी, देख लॉस ऑफ प्रोटॉन कर दो, अगला स्टेप। सो कर दो अपने कोल आ कार्बोकेटायन है, AlCl4 नेगेटिव का अटैक करवाओ, प्रोडक्ट बन गया प्लस HCl प्लस AlCl3 एंड डन, हो गया। डन हो गया, इजी। All these reactions will be repeated in each and every chapter of plus 2, ठीक है ना? देखो ना, बस पहले चैप्टर चुकी होगा,
ऑलरेडी क्लोरोबेंजीन हैवी है, इधर विच तुसी क्लोरीन पाई, AlCl3 नाइट्रेशन की थी, सल्फोरेशन की थी, फ्रीडोग्राफ्स की थी। दूसरा चैप्टर की होगा एल्कोहल्स, ओएच कंजो रिएक्शंस। तीसरा चैप्टर ईथर्स, फिर एल्डिहाइड्स, फिर कीटोन्स, फिर कार्बोक्सिलिक एसिड्स, फिर अमीन्स। ठीक है, सो सात ग्रुप हो गए, पंजो रिएक्शंस, सात पंजा 35 रिएक्शंस डन के लिए। ठीक है, नाउ सो दिस कंप्लीट्स योर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशंस ऑफ बेंजीन रिंग। ठीक है, टाइम कितना है अपने को? 50। ठीक है, कोई गल नहीं, देखो दे की होया। अब वैसे एक जनरल रिएक्शन कर दे, तुसी आला दिमाग लगा के दसियो मैनु। ठीक है ना, मतलब जिन्ना मैं आज लई सोचा हुआ सी करान दी ओना आप कर चुके हैं ऑलरेडी। ठीक है ना, तो मैंने एक आंसर दे दो, चलो हेडिंग दो। देखो मतलब अगर अपन लॉजिक्स क्लियर है कि किद्दा रिएक्शन होती है, फिर रिएक्शन बिकम्स वेरी इजी। सर एक चीज और, कल की है, कल है कि बड़ा दुख लग रहा है। ठीक है, मैडम ने पंप को ओपन किया पार्टनर सी डॉक्टर कहते कहने सर देखो जिन्हें इनकम करनी है ना तो नाल मतलब भी नॉन वेज से दारू तो होनी चाहिए है। ठीक है ना, भी बार तो होना चाहिए। तो वह मैं क्या सर हम देखो भी जिम्मे मैं एक टीचर है पहला तो है ना, भी टीचर को एक बच्चा आए पूछे आके भी सर रेस्टोरेंट थोड़ा है, फाइन कोई गल नहीं सर बार थोड़ा मैं कोरिलेट नहीं कर सकता इस चीज़ का। मैं कह प्रॉफिट प्रूफिट आप भी खाते हैं, बिजनेस आप भी खाते हैं, पर मैं कह भी आप काम लग रहे हैं की है कैश है क्या रहते पर एंडा भी रोल के कैश को मौन तक कोई फायदा नहीं था। एक टाइम होगा ना कि आपको वो मतलब भी कैश है ही नहीं अपने को, फिर तो ठीक है चक दो जो कोई सकना है। ठीक है ना, एक हेल्दी लाइफ लिए जितना कि चाहिए उतना कि असं इधर ही करी जाने, फिर आम ही उसे दारू लाई चलो फिर बच्चे बुला बुला के नाले। पता की है जितने भी इतने खुले हुए ने रेस्टोरेंट्स हम दादी पोती पार्क से है, ठीक है जितने भी खुले हुए ने जे उथे आप चल जो आपके स्टूडेंट ही बैठे होंगे उसे मतलब एक तो अजकल इन्ना क ओपन हो गया काम है ना, तो बच्चे भी नहीं संग संग मानते। ठीक है ना, है सारे तो नहीं ना होंगे रहते हुए जे। ठीक है ना, बट उ बच्चे ही बैठे होंगे। मैं तो मतलब उत्थे ईवन गर्ल्स भी देखी ने सेंटर दिया बैठिया मतलब जिड़िया पहला पढ़ के जा चुकी अपने को, उत्थे मतलब बच्चों को शर्म आवे ना आवे टीचर को जरूर शर्म। सो सोसाइटी का फर्क तो पै गया हजे इन्ना, बट उन्ना का फर्क मतलब हले पैने पैने टाइम लगेगा भी एक टीचर एक बार भी चलाई जा रहा है। चलो एनीवेज हाँ हेडिंग जो दे ओजोनोलिसिस ऑफ बेंजीन, ओजोनोलिसिस ऑफ बेंजीन। सो देखो दे मतलब कितना इजी है अगर आप अपन लॉजिकली आंदा है ना। देखो आ बेंजीन है ओजोनोलिसिस सर ये तो बस
ओजोनोलिसिस करनी है अपने देखो रे अपने याद है ना एल्कीन दे विच ओजोनोलिसिस की थी सी ओजोन फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस इन द प्रेजेंस ऑफ जिंक डस्ट अगर किसी ने नहीं भी याद इधर देखो आपने कितना सी कि आपने कोल एल्कीन है ओजोनोलिसिस तो बाद डबल बॉन्ड हटा दो तेमोल की करना सी है ना डबल बॉन्ड वो लगाने से ठीक है सो देखो कितना इजी है अपने को आप बेंजीन है ठीक है सो अपने को ओजोनोलिसिस तो बाद डबल बॉन्ड्स हट जाएंगे जितने जितने डबल बॉन्ड हटे ने उथे उथे डबल बॉन्ड को लगा दो डन सो अपने कोल बेसिकली की बन गया तीन मॉलिक्यूल्स CHO CHO ठीक है ना देखो CHO CHO एक मॉलिक्यूल दूसरा ते तीसरा इस कंपाउंड नो अपन कहने हैं कॉमनली ग्लाइऑक्सल डन हां जी बेटे फटाफट लिखो क्लियर है जी So we'll continue from here tomorrow and kal apna benzene bhi complete kar lenge theek hai bhai thank you acha ek cheez aur monday ko thoda jo apan ne thursday friday saturday kita hai matlab sara benzene da part usda test hai theek hai bhai thank you